दोस्तों वीडियो वायरल होने के लिए कई चीज मैंने रखता है। सबसे पहले होता है कंटेंट और वॉइस। तो कंटेंट आपका अच्छा रहा और उसमें सबसे बड़ी चीज होता है वॉइस अच्छा होना चाहिए। तो वॉइस अच्छा होने के लिए मैं आप लोगों को एक न्यू बोया का माइक अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। उससे पहले मैं बोया का माइक मंगाए थे, ये देखिए बोया का ही है, बट इसका प्राइस पड़ा था मेरे को लगभग 700 रुपया। बट ये जो माइक मंगाए हैं इसका पड़ा है 1450 रुपया। देखते हैं दोनों में डिफर क्या है और इसको लगाते हैं कट और करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। तो यहां से कट मैंने लगा दिए हैं, तो करते हैं बाहर। देखिए दोनों बोया है, बट ये बोया M1 प्रो है और ये बोया का M1 है। देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा है बोया M1 प्रो और यहाँ का बोया M1 है। इसमें दोनों का आपको वॉइस क्वालिटी ऑडियो रिकॉर्ड करके मैं आपको बताएंगे। तो इसको रखते हैं साइड में अभी और मैं इसको लगाते हैं कट। ओहो माय गॉड, देखते हैं इसमें बॉक्स के अंदर क्या क्या दिया है मेरे को। अच्छा देखिए यहाँ पे यह है बोया का M1, देखिए प्रो है, ये प्रो वेरिएंट है। बोया का कुछ स्टिकर्स आ गए हैं मेरे पास। अब इसके अंदर माइक है। ओहो, ये रहा बोया का माइक, ये रहा बोया का माइक, ठीक है। और इसमें देखते हैं क्या चीज है। पैकिंग तो मस्त किया है कंपनी ने। ये रहा कुछ फॉर्म, इस पे इसको यहाँ पे लगाना है इस तरह से, ठीक है। और ताकि मेरा नॉइज जो होगा, मतलब बाहर का जो फालतू नॉइज होगा वो इसके अंदर नहीं आएगा, इस तरह से। और ये पे यहाँ पे रहा क्लिप में सेट कर लेंगे, ये हो गया। यहाँ पे आप कॉलर में लगा सकते हैं। इसमें एक सेल दिया जाता है जो ऑलरेडी देखिए सेल लगा हुआ है यहाँ पे। हाँ, ये सेल देखिए लगा हुआ है और मैं सेल में जो है इसमें रेपर लगा हुआ है। तो मैं इस सेल को जो है बाहर करते हैं इस तरह से और हाँ इसे चालू करते हैं, तभी तो मैं इससे रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो मैं इसको निकालते हैं बाहर कर देंगे यहाँ पे, इसको ऐसे करके और मैं इसे ये पॉकेट में कहीं आप हैंड कर सकते हैं, मतलब लॉक। हाँ, अब देखिए यहाँ पे मैं इसको बताते हैं। ये रहा, अगर आप ऊपर कर दीजिएगा इसको तो आप कैमरा में चला जाएगा, और आपका अगर यदि आप इसको नीचे कर दीजिएगा तो आपका स्मार्टफोन में आ जाएगा। अगर यदि कैमरा में लगाना होगा तो ये पोर्ट दिया हुआ है। हाँ, इसको इस तरह से लगाइए और इसमें कैमरा में लगा दीजिए इसको, और ये यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिए इधर। अब देखिए दोस्तों, मैं इससे रिकॉर्ड करके बताते हैं कि दोनों में सबसे बड़ी चीज है कि महंगा और सस्ता कुछ भी रहे, सबसे बड़ी चीज है कि क्वालिटी कैसी है, नॉइस क्वालिटी। तो मैं सबसे पहले जो है इस बोया का जो माइक ये वाला है M1, मैं इसको इससे रिकॉर्ड करके आप लोग को सुनाएंगे, उसके बाद इससे यूज करेंगे। दोस्तों मैं बोया का M1 जो था ये मैं लगा लिए हैं मैं अपने कॉलर में, और मैं अभी रिकॉर्ड कर रहे हैं। तो देखिए ये कैरी बैग है, इसमें आप इसको रख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। और इसे फोल्ड कर सकते हैं, मतलब इसे पैक कर दीजिएगा। आपको जहां लेके जाना है आराम से यहाँ पे इसे खींच दीजिए और ये आराम से हो जाएगा इस तरह से। ये बंद हो गया। और इसमें देखते हैं क्या क्या है। वेट इसका है 58 ग्राम। हाँ, उसके बाद बैटरी टाइप है LR44। उसके बाद 20 मीटर तार दिए हैं इसमें। ये दोनों ओरिजिनल माइक है, डुप्लीकेट नहीं है, क्योंकि बोया का लोगो से ही पता चल रहा है। तो मैं कुछ यहाँ पे बताया आप लोगों को। ये जो मैंने रिकॉर्ड किए हैं ये बोया के M1 माइक से रिकॉर्ड किए हैं। अब मैं जो है अभी जो प्रो मंगाए हैं, प्रो वेरिएंट ये वाला, मैं इससे रिकॉर्ड करते हैं। दोस्तों ये जो रिकॉर्ड कर रहे हैं मैंने, ये मेरे पास पहले औजा का माइक था। मैं जो ये तो बोया का है। मैं जो ये बोल रहा हूं ये मेरे पास पहले से औजा का माइक है। मेरे पास 3 माइक था। एक देखिए यहाँ पे ये है बोया का M1 प्रो, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए ये है M1 प्रो। हाँ, बोया M1 प्रो। और देखिए ये बोया का था,
ठीक है। लेकिन ये जो मैंने बोल रहा हूं ये औजा का माइक है दोस्तों। ये जो मैंने रिकॉर्ड कर रहे हैं ये बोया का M1 Pro माइक है। हाँ, ये देखिए बोया का M1 Pro है। और देखिए ये दोनों में डिफर क्या है, मैं ये दोनों में कंपेयर बताते हैं। सबसे पहले जो इसका ये जो मशीन है इसका बोया का M1 Pro का, ये इससे ये थोड़ा सा अच्छा है और बड़ा भी है और मोटा भी है, ठीक है। और इसमें क्या दिया हुआ है देखिए यहाँ पे, ये नॉइस जो है, अगर यदि आप कहीं ज़्यादा मार्केट उर्केट में देखिए, इसमें 2 पोर्ट्स दिए हुए हैं, 2 बटन दिए हुए हैं, एक यहाँ है और एक यहाँ है, एक यहाँ है और एक यहाँ है। तो 2 पोर्ट्स जो दिए हैं ये है कैमरा और स्मार्टफोन के लिए, ये जो इसमें भी है M1 में। लेकिन ये जो दिए हैं ये जो है ये आपका नॉइस, अगर यदि बैकग्राउंड में ज़्यादा नॉइस है तो आप 0 पे ले सकते हैं, अन्यथा आप नॉर्मल में 0 पे बनाइए। और अगर यदि नॉइस ज़्यादा है तो आप इसको यहाँ पर कर दीजिए, इसको नीचे कर दीजिए। मैं जो ये वीडियो बना रहे हैं ये स्टूडियो के इंडोर है। मैं अभी आप लोगों को दोनों में कंपेयर करेंगे और आउटडोर करके दिखाते हैं। तो देखते हैं बाहर।